देखिए गाइस, ये 1005 HP प्रिंटर है। इसमें स्कैनर प्रॉब्लम शो कर रहा है। अभी देखिए स्कैनर एरर 2 है, स्कैनर चल नहीं रहा है और इसका प्रॉब्लम है स्कैनर का प्रॉब्लम हो सकता है या वायर का प्रॉब्लम हो सकता है। आप देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। ब्लेड देखिए, थोड़ा लगा करके साफ करके एक बार लगाया जा सकता है। इसके अगर नहीं हो तो इसको वायर भी चेंज करके देख सकते हैं। लाइट लाइट स्क्रीन चलने लगा और फोटो कॉपी करना है। कितना वीडियो डालिएगा? ये रेडी हो गया, फोटो कॉपी रेडी हो गया, क्लियर हो गया। स्कैनर एरर का प्रॉब्लम में वायर से हो सकता है या फिर स्कैनर से प्रॉब्लम हो सकता है या मोटर से हो सकता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।